ये हैं अमेज़न जंगल के 5 सबसे खतरनाक जानवर जिन्हें देखकर आपका खून जम जाएगा और आखिरी वाला सीधा सदमे में डाल देगा। कमेंट में बताओ आपको कौन सा सबसे खतरनाक लगा। लेकिन उससे पहले अगर आपको आज कोई बड़ी खुशखबरी चाहिए तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। पहला, गोलायत बर्ड ईटिंग स्पाइडर, दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे डरावनी मकड़ी, छोटे पक्षियों तक को निगल सकती है। दूसरा, ग्रीन एनाकोंडा, अमेज़न का विशाल अजगर, एक ही पकड़ में इंसान को भी कुचल सकता है। तीसरा, इलेक्ट्रिक ईल, चलता फिरता बिजली घर, 600 वोल्ट का झटका सीधे बेहोश कर दे। चौथा, बुलेट एंट, इसका डंक ऐसा जैसे गोली लग गई हो। जहर का दर्द कई घंटों तक असहनीय रहता है। पांचवा, पिरान्हा, छोटे दिखते हैं पर झुंड में हमला कर सेकंडों में हड्डियां तक साफ कर दे।